नमस्कार मित्रों, राधे राधे। मेरे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। अगर आप मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप YouTube पे देख रहे हैं तो कमेंट शेयर ज़रूर करें, लाइक करें। और अगर आप Facebook में देख रहे हैं तो आप शेयर ज़रूर करें और अपना विचार ज़रूर प्रस्तुत करें। ऐसी और भी वीडियो अगर आप मेरे द्वारा चाहते हो तो मैं आपको और भी वीडियो और भी उपाय आपको बताने के लिए तैयार हूं, अगर आप मेरा सपोर्ट करें। तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप ये खाली प्लेट देख रहे होंगे। मैं आपको एक बहुत सुंदर नुस्खा बताने जा रहा हूं। हमें कभी कभी सर्दियों में बहुत ज़्यादा खांसी होती है, बच्चों को भी और बड़ों को भी, जो दवाई खाने पर भी ठीक नहीं होती है। तो मैं आपको आज ऐसा उपाय बताने जा रहा हूँ जो मैंने स्वयं भी किया है और उससे बहुत फ़ायदा महसूस हुआ है और इसे हम करते ही रहते हैं। तो सर्वप्रथम आपको मैं उपाय बताने जा रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखिए क्या करना है क्या नहीं करना। तो हमें एक मक्की लेनी होगी जिसमें दाने ना हो, सूखी मक्की। पूरी भी ले सकते हैं, आधी भी ले सकते हैं, जितना आपने बनाना है नुस्खा उतना ही आप लीजिएगा। और उसके बाद में आपने इस मक्की को अच्छे से जला देना है। इसको बिल्कुल इसका कोयला बना देना है, काला करके ये अपने आप जल जाएगा। और फिर इसका पेस्ट हमें तैयार करना है, जो मैंने किया हुआ है, तैयार किया हुआ। ये देखिए, इस तरीके से हमको इसको बिल्कुल बारीक कर देना है। कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसको पीस लेना है अच्छे से। ऐसे करके बारीक कर देना है इसको बिल्कुल भी। ये कोयला बना हुआ है तो अपने आप ही इसका पेस्ट बन जाता है। आप गैस के ऊपर भी इसे जला सकते हो, और अगर कोयला है तो कोयले के ऊपर और भी अच्छा ये जल जाता है। और फिर आपने लेना है एक महत्वपूर्ण चीज़, ये है शहद। आप देख लीजिए, ये ऐसा वैसा शहद नहीं, ये घर का शहद है, गांव का शहद है और शुद्ध शहद लेना है। ये देखिए, वैसे तो मान्यता ये है कि कार्तिक मास में जो शहद निकाला जाता है वो औषधि का काम करता है, तो ये भी वही शहद है। और हमने अपने नुस्खे के अनुसार जो हमने तैयार किया है, तो इसमें कम से कम 1 या 1.5 चम्मच हम इसमें शहद डालेंगे। आप देख लीजिए किस प्रकार से तैयार हो रहा है। और हमने शहद निकाल के, ये कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं करता है, सबसे बड़ी बात है ये आयुर्वेदिक है और बहुत ही सुंदर उपाय है। आप करके ज़रूर देखिए और हो सके तो इस उपाय को अपने घर में ज़रूर आजमा करके देखिए। तो हमने शहद इसमें मिलाना है इस तरह से। ये शुद्ध घर का शहद है और मान्यता अनुसार जो मैंने आपको बताया है कि कार्तिक मास में निकाला हुआ जो शहद होता है वो औषधि का काम करता, तो वही शहद है। अगर आपको ये शहद उपलब्ध नहीं हो पा रहा है तो आप शुद्ध शहद लेकर के उससे भी आप इसको तैयार कर सकते हैं। और फिर इसको धीरे से ऐसे करके मिला लीजिए। जब मिल कर के तैयार हो जाए तो ये ऐसा कुछ बनेगा। इसका तैयार हो गया और ये बिल्कुल इसमें जब मिल जाए तो ये ऐसा तैयार होगा। और इसको हमने आवश्यकता अनुसार, जितना अगर आपको लगता है कि खांसी ज़्यादा हो रही है तो थोड़ा थोड़ा करके 2-3 बारी दिन में इसको ऐसे ले करके
अपने आप इसको खा लीजिएगा। ये जिसको खांसी हो रही है उसको खिला दीजिए थोड़ा थोड़ा। और अगर ज़्यादा ही खांसी हो रही है तो जैसे हम विक्स को लेते हैं, विक्स की जो टॉफ़ी होती है उसको खाते हैं, वैसे ही इसको भी थोड़ा थोड़ा करके लेना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये शहद है, शहद ज़्यादा खाओगे तो गर्मी हो जाएगी, इसलिए इसको थोड़ा थोड़ा करके लेना है। दिन में 2-3 बारी लीजिएगा और इससे बहुत जल्दी आपको लाभ मिल जाता है, खांसी से छुटकारा मिल जाता है। और बहुत अच्छा नुस्खा एक बारी तैयार हो चुका है। आप देखिए, ये हम खुद बना करके इसको अभी हम बनाए हैं, तो इसको हम आपको दिखा रहे हैं। तो इसलिए आप जो हैं इसको तैयार करके रख लीजिएगा, और रखने के बाद इसको ये ख़राब नहीं होता है, कम से कम 15-20 दिन तक भी ये चल जाता है। अगर ज़्यादा खांसी हो रही है तो ज़्यादा बना दीजिए, कम हो रही है तो फिर आप कम ही बनाए, तो 2-3 दिन में, 1-2 दिन में आपको बिल्कुल आराम मिल जाएगा 1-2 बारी खाने से। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको शेयर करें, कमेंट करें, और एक बार इसका प्रयोग करके ज़रूर देखें। ज़्यादा इसमें झंझटबाजी नहीं है, बस थोड़ा सा आपको इसको अच्छे से जलाना है, बस जला करके इसका पेस्ट बनाना है, उसमें शहद मिला देना है, बस इतना सा है। और आप इसको थोड़ा थोड़ा करके लीजिएगा 2-3 बारी दिन में, इससे ज़रूर फ़ायदा मिलता है। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो आप इसको शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।